क्या आपको पता है कि हमें उबासी और छींक क्यों आती है? वैसे तो हम डीप ब्रीदिंग कर रहे होते हैं, पर जब हम बोर या फिर टायर्ड फील करते हैं तो हमारी बॉडी स्लो ब्रीदिंग करने लगती है और हमारी बॉडी में ऑक्सीजन की इनटेक कम हो जाती है। तो यॉर्निंग हमें ज़्यादा ऑक्सीजन ब्लड में मूव करने में और ज़्यादा CO2 ब्लड के बाहर मूव करने में मदद करती है। और हमें छींक तब आती है जब हमें हमारी नोज़ में कुछ इरिटेशन लगती है। और आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि छींकते वक्त जो एयर की स्पीड होती है वो 150 किलोमीटर पर आवर या उससे भी ज़्यादा हो सकती है।